तो दोस्तों हमारे हिंदुस्तान में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जो पिछले 42 सालों से सरकार द्वारा बंद कर दी गई है। जब भी वहां से कोई ट्रेन गुजरती है तो सारे पैसेंजर अपने खिड़की और दरवाजे बंद कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये भारत के वेस्ट बंगाल में ये स्टेशन मौजूद है, जहाँ पर लोग कहते हैं कि यहाँ पर एक लड़की का आत्मा नजर आता है और उनका कहना है कि वो आत्मा ट्रेन से भी बहुत ही तेज स्पीड भाग सकती है। एक बार एक रेलवे के कर्मचारी ने बताया कि वो उस आत्मा को डांस करते हुए देखा है और ये कहते ही उस आदमी का दूसरे दिन बड़ी रहस्य तरीके में मौत हो जाती है। इसलिए इस स्टेशन पे आने के बाद इस ट्रेन का लोको पायलट ट्रेन को बहुत ही तेज कर देता है। तो दोस्तों इस स्टेशन के बारे में आप लोगों का क्या